तो हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं 3060 Ti के बारे में, जो अभी जो है लॉन्च हुआ है। इसका दोस्तों मैं आपको एक वर्चुअल पीसी बिल्ड में आपको बताने वाला हूँ, मतलब कि मैं आपको कंपोनेंट्स बताऊंगा जो आपके लिए अच्छे रह सकते हैं इस पीसी बिल्ड के लिए। पहले ही बता दूं कि ये पीसी बिल्ड थोड़ा सा अच्छा होने वाला है, मतलब कि अच्छे खासे बजट के ऊपर भी जाएगा। और एक मिड रेंज अगर आप पीसी बिल्ड चाहते हो कि बजट वाला इसके साथ एक पीसी बिल्ड लाया जाए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में मेरा टाइम वेस्ट करिए, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर गाइस सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आप कुछ भी अमेज़न से बाय करना चाहते हो तो अपनी निजी के लिंक से जाकर बाय कर सकते हो। आपको नीचे फर्स्ट लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उसको उठा सकते हो। वहां पर क्लिक करना, अमेज़न आपके सामने ओपन हो जाएगा। कुछ भी आपको बाय करना हो तो आप वहां से जाकर बाय कर सकते हो। तो यहाँ पर गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस आपको कैसी मिलती है 3060 की। वो आपको पता चल ही चुकी है कि ये आपको 2K रेजोल्यूशन की गेमिंग आपको 60+ FPS आपको ईजिली निकाल के दे सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा मेजॉरिटी ऑफ द गेम्स आपको 60+ FPS के ऊपर ये खिला देता है, और 70+, 80+ भी कई बार चले जाते हैं बहुत सारे गेम्स में। तो यहाँ पर गाइस हम यूज करने वाले हैं जो प्रोसेसर, वो है Ryzen 5 3600 थोड़ा सा मतलब कि अभी पुराना हो चुका है, अभी 5600X आ चुका है। लेकिन भाई अगर हम इसको यूज करेंगे तो पीसी का जो बजट है वो कुछ ज़्यादा ही इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन वो इससे अच्छा है। वो पहले मैं आपको बता चुका हूँ, वो आपको पता ही होगा। Ryzen 5 3600 क्यों मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ, थोड़ा सा हम बजट को कंट्रोल कर रहे हैं और अच्छी खासी वो आपको आज के समय भी वो आपको वैल्यू प्रोवाइड कर देता है। 18,000 तक का अभी अमेज़न के ऊपर बिक रहा था, कुछ दिन पहले जो है डील्स उसके ऊपर आई थी। तो आप चेकआउट करते रहना, तो आपको 18,000 तक का वो इजीली देखने को मिल जाएगा। ऑफलाइन भी आपको 18 से लेकर 20,000 तक का वो आपको इजीली देखने को मिल जाएगा। तो हम 3600 को यूज़ करेंगे। 6 कोर 12 थ्रेड वाला प्रोसेसर है, अच्छी खासी आपको मल्टीटास्किंग, गेमिंग परफॉर्मेंस सब कुछ आपको एक लेवल की आपको जो है करा के दे सकता है। तो हम इसको यूज़ करेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं मदरबोर्ड के बारे में। मदरबोर्ड में हम कुछ ज़्यादा स्पेंड नहीं करने वाले हैं। मदरबोर्ड को आप चीप आउट भी कर सकते हैं। आपको B450 जो है, अगर आपको बजट पीसी बनाना है, उसमें हम डिस्कस करेंगे एक चीप मदरबोर्ड के बारे में। इस पीसी बिल्ड के लिए हम यूज़ करेंगे B450 टॉमहॉक मैक्स। चीप मदरबोर्ड ये नहीं है, लेकिन फिर भी बजट रेंज का 11,000 तक आपको देखने को मिल रहा है। अच्छी प्राइसिंग के ऊपर ये चल रहा है, अच्छा खासा मदरबोर्ड है। 4 रैम के स्लॉट मिल जाते हैं। कुछ भी आपको बताने की इसके बारे में जरूरत नहीं है, ये आपको भी पता ही होगा। इसके बाद हम बात करते हैं रैम के बारे में। रैम के लिए अगर आपके पास अच्छा खासा बजट है तो आप 16 GB में कंसीडर, आपको कहूँगा कि आप 16 GB तो कंसीडर करके चला ही करो। अगर आप अच्छा खासा पैसा स्पेंड कर रहे हो, जैसे कि आप 60,000, 70,000, 80,000 का पीसी बिल्ड कर रहे हो, तो आप 16 GB रैम को आप कंसीडर कर सकते हो। 16 GB की आपको जब क्रूशियल की जो बैलिस्टिक्स, क्या नाम है वो मेरे को नाम नहीं भाई, प्रोनाउंसिएशन थोड़ी सी गलत हो सकती है, तो आपको वो मिल रही थी 4400 तक की। उसके ऊपर कूपन कोड वगैरह लग रहे थे। तो अगर वो मिल रही है तो आप उसको बाय कर लेना। अगर नहीं भी मिल रही है तो भी आपको 16 GB बाय कर लेनी है। आपको XPG मिल जाती है, कॉर्सर मिल जाती है, जो आपको मिल रही हो वो आप उसको बाय कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। ग्राफिक्स कार्ड तो आपको पता ही है कि GTX नहीं, उसका जमाना चला गया। RTX 3060 Ti 8 GB वाला GDDR6 टाइप का ये ग्राफिक्स कार्ड आपको जो है VRAM इसमें देखने को मिल जाती है। इस ग्राफिक्स कार्ड में 2K की आपको ये गेमिंग करा के देने वाला है। अच्छी खासी यहाँ पर आपको रे ट्रेसिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। अच्छी खासी आपको ये गेमिंग परफॉर्मेंस निकाल के देने वाला है। बेंचमार्क आप चेकआउट कर ही चुके हो। अगर आपको इसका थोड़ा सा डिटेल में थोड़ा सा रिव्यू देखना है प्राइसिंग के बारे में, तो आप एक और वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। उसको आपको जो है लिंक इधर मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप देख लेना। इसके बाद हम बात करते हैं पावर सप्लाई के बारे में। पावर सप्लाई दोस्तों आप 650 वाट की आप बाय कर सकते हो। आपको गीगाबाइट की तरफ से मिल जाती हैं। PV650 शायद मिल जाती है, मेरे को इसका कंफर्म नहीं है। आपको और भी ब्रांड्स मिल जाते हैं। 650 वाट के पावर सप्लाई बाय कर सकते हो। आप कॉर्सर की तरफ जा सकते हो। अच्छी पावर सप्लाई को आपको बाय करना होगा। अच्छा खासा आप पीसी बिल्ड कर रहे हो तो 650 वाट आपके इस पीसी के लिए एनफ रहेगी। आप इसको जरूर कंसिडर कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं स्टोरेज के बारे में। स्टोरेज के लिए आप WD की 240 GB की एक नॉर्मल SSD को बाय कर सकते हो। अगर आपको हार्ड ड्राइव मतलब कि आपको बाय करनी है इसके साथ ही, अगर आपको हार्ड ड्राइव नहीं बाय करनी है अभी, तो आप 500 GB तो भाई अभी लगा ही लेना। आपको M.2 NVMe मिल जाती है, किंगस्टन की तरफ से आती है, शायद A2000 या कुछ ऐसा नाम है, कंफर्म नहीं है। आपको शो कर दूंगा यहाँ पर, आप उसको बाय कर सकते हो। आपको सभी कंपोनेंट्स के लिंक नीचे मिल जाएंगे, वहां से जाकर आप बाय कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं केस के बारे में। केस के लिए यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि थोड़ा सा अच्छा केस ले लेना, मतलब कि उसमें अच्छा खासा एयर फ्लो हो, मतलब कि उसमें फैंस वगैरह भी इंस्टॉल्ड हो, मतलब कि अच्छा खासा लुक भी हो, और आपका जो है फैंस एयर फ्लो एक अच्छा मेंटेन वो कर सके, तो आप उसको कंसीडर कर सकते हो, जिसमें भी आपको फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं। तो गाइस ये हमारा एक पूरा पीसी बिल्ड हो जाएगा। जिन बंदों को डिसलाइक करना था वो डिसलाइक कर ही चुके होंगे, क्योंकि उनको लगता है कि भाई हम 3060 Ti आपको निकाल कर कहीं से मंगवाएं, हमको कौन देगा, आपको पता ही है। तो आपको कोई नहीं दे सकता, मतलब कि अभी 2000 सब्सक्राइबर है भाई, क्या ही हम काट सकते हैं। तो जितना मेरे से हो सकता है मैं वर्चुअल आपको जो है रिव्यू देता रहता हूँ। तो धन्यवाद दोस्तों, यदि हमारी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम इसी टेक्नोलॉजी अनबॉक्सिंग और पीसी बिल्ड वीडियो लेकर आते ही रहते हैं।